हाय दोस्तों, तो चलिए आज हम हिकअप्स के बारे में जान लेते हैं, या इसे हिंदी में हिचकी भी कहा जाता है। सबने अपनी लाइफ में हिकअप्स को कभी ना कभी तो महसूस ज़रूर किया है। वैसे हिकअप्स आना अच्छा साइन तो नहीं है, पर हिकअप्स क्या है, हिकअप्स क्यों आते हैं और हाँ, इन्हें कैसे रोका जा सकता है, चलिए जान लेते हैं। जब हमारे मसल्स कॉन्ट्रैक्ट होते हैं तो हिकअप्स आ जाती है। यह नॉर्मली तभी होता है जब हम जल्दी जल्दी में खाना खाते हैं या फिर जल्दी जल्दी में पानी पीते हैं। 90% हिकअप्स तो खाना खाने के बाद ही शुरू होती है और वो हम पानी पीकर रोक सकते हैं। वैसे हिकअप्स दो तरह के होते हैं। एक वो हिकअप्स जो कुछ देर के लिए होते हैं, समझ लीजिए कि 2 मिनट के लिए, 10 मिनट के लिए या फिर आधे घंटे के लिए। पर कुछ हिकअप्स ज़्यादा देर तक रहते हैं, आधा घंटा, 1 घंटा, 2 घंटे या फिर कभी कभी उससे भी ज़्यादा। तो नॉर्मली हिकअप्स को रोकने के लिए क्या करना चाहिए? एक्चुअली जब हमारे मसल्स रिलैक्स हो जाते हैं तो हिकअप्स भी अपने आप ही बंद हो जाती है। जब हमारे लंग्स में कार्बन डाइऑक्साइड की मात्रा बढ़ जाती है तो हमारे मसल्स अपने आप ही रिलैक्स होने लगते हैं। तो ये कार्बन डाइऑक्साइड की मात्रा हम कैसे बढ़ा सकते हैं? नॉर्मली हम कुछ देर तक सांस रोककर कार्बन डाइऑक्साइड की मात्रा बढ़ा सकते हैं, या फिर किसी पॉलीथीन बैग में थोड़ी देर के लिए सांस लेकर भी कार्बन डाइऑक्साइड की मात्रा बढ़ा सकते हैं। पर ज़्यादा देर तक सांस रोक के रखना ये भी सेहत के लिए अच्छी बात नहीं है। और हाँ दोस्तों, जो हिकअप्स ज़्यादा देर तक चलती है वो हमें अच्छे साइन नहीं देती। ज़्यादा देर तक चलने वाली हिकअप्स नॉर्मली किडनी फेल्योर, लंग्स ट्यूमर या फिर हार्ट अटैक के भी साइन हो सकते हैं। तो आपको भी ज़्यादा देर तक चलने वाले हिकअप्स आते हैं तो अपने डॉक्टर से सलाह ज़रूर लीजिए। और हाँ दोस्तों, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए और अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए।